है, मार्केट प्राइस का 90,000 रुपये है, हम बेच रहे हैं आपका 32,000 का। ये है सैमसंग का फ्रिज है, ये 375 लीटर का है, मार्केट प्राइस है इसका 26,000 रुपये, हम दे रहे हैं ये 16,000 रुपये का। प्राइस है इसका 14,500 रुपये, हम दे रहे हैं 6,500 रुपये का। ये भी 10 ईयर ये मिलता है, ये मार्केट में प्राइस इसका आपका 50,000 से 60,000 का बिकता है, हम बेच रहे हैं इसको 22,500 रुपये का। कैरियर का विंडो एसी है, ब्रांड न्यू एसी ही, इसका मार्केट प्राइस है 25,500 रुपये का, हम दे रहे हैं 13,500 रुपये का। टूफानी ब्लॉग से फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? आई होप यू ऑल आर फाइन। सो दोस्तों, आज जा रहे हैं हम एक ऐसी शॉप में जो इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम में आपको 50% ऑफ मिलने वाला है। पूरे 50%। आप समझ सकते हैं 50% कितना होता है? क्योंकि आप पागल हो, आप बिल्कुल समझ रहे हैं बिल्कुल। तो दोस्तों, वहाँ 50% आपको ऑफ हर अप्लायंसेस में मिल रहा है। तो मैं उस दुकान को कवर करता हूँ आज और आपको दिखाता हूँ कि वहाँ पर क्या क्या और अप्लायंसेस अवेलेबल है। और दोस्तों, हमारे साथ आज जा रहे हैं आप 4 बंदे कुछ भी ले सकते हैं, LCD टीवी फ्रिज कुछ भी 50% ऑफ है पूरा। मेरे ने शराब दिया तो हमारे साथ दो बंदे और जा रहे हैं। बासु सबका नाम पता ही है आपको। सो गाइस जल्दी चलते हैं अब और पहुंच के फिर वहाँ व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और आप इस वीडियो को पूरी देखें और आपको पता चलेगा कि ये दुकान कहाँ पर है। इस शॉप को पूरा डिस्क्रिप्शन और पूरा उसका मैप आपको उसका डिस्क्रिप्शन तुमसे ना हो पाएगा। सो गाइस, अब हम शॉप पे आ चुके हैं। यहाँ पर आपको सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो सारे 50% ऑफ में मिलने वाले हैं। और अब हम आपको कस्टमर के रिव्यू भी देंगे जो अभी यहाँ से सामान लेके गए हैं। तो चलिए दोस्तों, अब पहले मैं आपको पूरा शॉप ओनर से जल्दी बात करवाते हैं और आपको यहाँ के सारे प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर आज कुछ तूफानी करते हैं। सो गाइस, ये हैं शॉप के ओनर। तो भैया बताइए आपके पास क्या क्या सामान है? सर नमस्कार, मेरा नाम सतीश है। आइए मैं दिखाता हूँ अपनी शॉप पे हम क्या क्या सर डिस्काउंट पे लगाते हैं। जैसे कि ये हायर का फ्रिज है, मार्केट प्राइस का 90,000 रुपये है, हम बेच रहे हैं आपका 32,000 का। दोस्तों 90,000 का फ्रिज आपको 32,000 में मिल रहा है यहाँ पर। और ब्रांड न्यू फ्रिज है हायर कंपनी का, ऐसा हमारे पास आता रहता है। बट ये कई बार ऐसा होता है, हम वीडियो डालते हैं इसको फोटोज़, ये ऑनलाइन ऑन द स्पॉट बिक जाते हैं। ये इसके लिए आप मेरे को व्हाट्सएप पर डालना पड़ता है, हमारे ग्रुप ज्वाइन करना पड़ता है इसके लिए। और इसके बाद ये वॉशिंग मशीन है हमारे पास में IFB की, ये देखिए, ये IFB का ब्रांड है, IFB का ब्रांड है। ये 6 kg की मशीन है, मार्केट प्राइस है इसका 23,000 रुपये, हम बेच रहे हैं इसको 18,000 रुपये का। और अगर इसमें आप एक मॉडल दूसरा भी आता है वो 13,000 रुपये का, जिसको उसका मार्केट प्राइस 25,000 रुपये का। 13,000 रुपये से स्टार्टिंग रेंज है इसकी IFB की। इसके बाद ये ओरिजिनल का AC है, इसका मार्केट ये 1 टन का स्प्लिट AC है, ये मार्केट में मिलता है आपको 42,000 का। ओरिजिनल थाईलैंड का माल है, ये ओरिजिनल थाईलैंड का माल है, जापान की कंपनी है ओरिजिनल। ये मार्केट प्राइस का 42,000 है, हम दे रहे हैं 21,000 का। और ये वोल्टास का स्प्लिट AC है, ये स्प्लिट 2 टन का स्प्लिट AC है, मार्केट प्राइस है इसका 45,000, हम दे रहे हैं आपको 21,000 का। और ये एयर प्यूरीफायर है तोशिबा का, इसका मार्केट प्राइस है 12,000 रुपये, हम बेच रहे हैं 6,000 रुपये का। और चलिए और दिखाता हूँ, ये है वाटर प्यूरीफायर है, इसका MRP है, इसकी MRP है हमारी MRP है 2600 रुपये की, हम दे रहे हैं 1,000 रुपये का।
और ये 2600 का जो है यहाँ पर ये वाटर प्यूरीफायर 1000 रुपीज़ का दे रहे हैं। हाँ जी। अब बाकी दिखाइए। और ये स्प्लिट एसी है सैमसंग का, इसका ये इन्वर्टर एसी है सैमसंग का, ये मार्केट प्राइस है इसका 36,000, हम दे रहे हैं आपको 20,000 का। और ये ऊपर वाला मिशी इलेक्ट्रिक का एसी है, इसका मार्केट प्राइस है 36,000 का, हम बेच रहे हैं 21 का। कैरियर का विंडो एसी है, ब्रांड न्यू एसी ही, इसका मार्केट प्राइस है 25,500 रुपये का, हम दे रहे हैं 13,500 रुपये का। ये वोल्टास की बेको नया ब्रांड आया है, वोल्टास का बेको टाटा से अटैच है ये कंपनी। और ये इंपोर्टेड मशीन्स है, मेड इन टर्की, ये मार्केट में मिलता है आपको 22,000 रुपये का, हम दे रहे हैं आपको 13,000 का। तो दोस्तों ये सारी ऑटोमेटिक है, ये ऑटोमेटिक मशीन है, इसके अंदर आपको सब कुछ इसी में हो जाता है, वर्किंग और ड्राइंग सब इसी में हो जाता है। यही सेम प्राइस है, इसका मार्केट प्राइस 25,000 है, हम दे रहे हैं आपको ये 14,000 रुपीज़ का। 7 kg में है ये 8 kg में है, इसका मार्केट प्राइस 28,000 का है, हम दे रहे हैं आपको 15,000 का। दोस्तों सब कुछ ये ब्रांड न्यू कंडीशन में है। आइए देखिए सर, ये है सैमसंग का फ्रिज है, ये 375 लीटर का है, मार्केट प्राइस है इसका 26,000 रुपये, हम दे रहे हैं ये 16,000 रुपये का। ब्रांड न्यू फ्रिज है, ये कन्वर्टेबल मॉडल है, इसको फ्रिज बनाओ फ्रिजर बना लीजिए आप, 275 लीटर का। ये एज इट इज जैसे कंपनी से आता है, एज इट इज कंडीशन में है ये। इसको आप ऊपर वाले हिस्से को फ्रिज बनाना चाहते हैं, फ्रिज बन जाएगा, और नीचे वाले हिस्से को ऊपर वाले को फ्रिज बन जाएगा, और फ्रिजर बन जाएगा, आपका कन्वर्ट हो जाता है। ये है LG का फ्रिज, ये मार्केट 260 लीटर का फ्रिज है, इसका मार्केट प्राइस है 23,500 रुपये का, हम दे रहे हैं 14,000 रुपये का, 14,000 का। फुल वारंटी 10 ईयर फुल वारंटी है इसकी, और 10 ईयर कंप्रेसर की वारंटी है, 1 ईयर फुल वारंटी है इसकी। 3 स्टार रेटिंग है, 260 लीटर में, और इन्वर्टर मॉडल है ये, जो आजकल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आई है, इसका ये इन्वर्टर कंप्रेसर है इसके अंदर में। और ये देखिए डबल डोर, ये डोर कूलिंग के लिए होता है, ये डोर कूलिंग के लिए बोतल ठंडी करने के लिए होता है ये सिस्टम। और इसके बाद ये सैमसंग का सिंगल डोर फ्रिज है, मार्केट प्राइस है इसका 14,500 रुपये, हम दे रहे हैं 6,500 रुपये का। ये भी 10 ईयर वारंटी के अंदर है, 192 लीटर का है। सो गाइस अब अंकल आपको LED टीवी दिखाएंगे, तो आप अंकल को पहले दिखाने देते हैं। देखिए ये है पैनासोनिक का 32 इंचेस टीवी है, LED टीवी है, लेटेस्ट मॉडल जो आ रहे हैं आजकल। इसकी MRP है 25,900 रुपये की, हम दे रहे हैं 13,500 रुपीज़ में 50% पे। ब्रांड न्यू पीस है, 13,500 का। ये देखिए 13,500 रुपये की पैनासोनिक LED, MRP इसकी 25,900 रुपये की है। दोस्तों 2 स्टार रेटिंग वाला है, और कितने इंचज़ का है? 32 इंचज़ का है ये। दोस्तों 32 इंचज़ का। तो ये 50 इंची टीवी है, ये मार्केट में प्राइस इसका आपका 50,000 से 60,000 का बिकता है, हम बेच रहे हैं इसको 22,500 रुपये का, 50 इंची LED। सो गाइस अब आपके दिमाग में एक ही चीज़ हो रही होगी कि अंकल इतना सामान जो है सस्ता क्यों दे रहे हैं, तो अंकल खुद ही बताएंगे कि अंकल इतना सामान क्यों है।
सर ये हमारे पास क्वांटिटी डिस्काउंट होता है। हम कंपनी से पूरा वेयर हाउस लेते हैं। कंपनी वेयर हाउस में जितने पीसेस बच जाते हैं, जैसे कंपनी ने 2000 पीस बनाए हैं, 2000 पीस में से 1800 पीस बिक गए, तो 200 पीस बचे हैं, तो हम उन 200 पीस की डील करते हैं कंपनी से। पूरा वेयर हाउस में जितने पीस पड़े होते हैं हम सारे क्वांटिटी में ले लेते हैं, इसलिए हमें क्वांटिटी डिस्काउंट मिलता है, वही हम फॉरवर्ड कस्टमर को कर देते हैं। तो दोस्तों ये कोई सेकंड हैंड वगैरह नहीं है। अगर किसी को लगे सेकंड हैंड है, सेकंड हैंड नहीं है, बिल्कुल ब्रांडिंग कंडीशन के साथ जो भी सारी वारंटीज़ वगैरह हैं सब मिलती है आपको। तो आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो अंकल का आपको जो नंबर है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप इनसे परचेज़ कर सकते हैं। सामान दोस्तों बहुत ही अच्छी कंडीशन में और बहुत ही सस्ता है, मतलब 50% ऑफ है बहुत सारे अप्लाइंसेस में। तो दोस्तों तो अब मैं अंकल का आपको कार्ड दिखा देता हूँ और डिस्क्रिप्शन में भी आपका नंबर मिल ही जाएगा। तो ये है दोस्तों अंकल का कार्ड। तो ये है अंकल का कार्ड, अगर आप यहाँ से परचेज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो और आपको डिस्क्रिप्शन में भी नंबर मिल जाएगा। तो थैंक यू अंकल इतना टाइम देने के लिए अपना। धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। तो भैया ने अभी आपने क्या लिया भैया यहाँ से? मैंने सैमसंग का फ्रिज लिया डबल डोर, जो मार्केट में 25,000 का है, मेरे को 40% अप टू 50% रेट में मिला है। बहुत बढ़िया है, 1 साल की गारंटी है और मेरे को अच्छा लगा यहाँ की प्रोडक्ट। AC वेसी एवरीथिंग, टीवी वगैरह सब कुछ है इनके पास, छोटा बड़ा फ्रिज सबको है। बहुत बढ़िया जेन्युइन रेट है। कंडीशन बिल्कुल ब्रांड न्यू है। कंडीशन बिल्कुल बढ़िया है, ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, नो डाउट। भैया का देखो फ्रिज जा रहा है और भैया ने यहीं से लिया है। तो भैया थैंक यू अपना रिव्यू देने के लिए। ओके धन्यवाद। हेलो दोस्तों, हम बताना चाहेंगे दड़िया सी शकल दिख रही है आपको? चाय भूख रही है, ये चाय और ये आ गया और ये इसका देखो, ये भी चाय पी रहा है। वैसे कभी चाय नहीं पीता, आज चाय पिएगा, ये भी हंस रहा है। तो मैं तो चाय वाय पीता नहीं हूँ ना, मैं पीता हूँ चाय। मैं पीता हूँ चाय, देखो आपके साथ। दड़ियल सी शकल, ये देखो इसको। सो गाइज अब हम घर आ चुके हैं और ये अगला दिन है और हम दूसरी वीडियो शूट करने जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको वहाँ का कोई भी प्रोडक्ट अच्छा लगा हो तो दोस्तों आप वहाँ जाके खरीद सकते हैं और आप बोल देना कि हम वीडियो देख के आए हैं, हम तूफानी सेना के हैं, तो वो आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट दे देंगे। और दोस्तों अब इस वीडियो को एंड करते हैं और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। अभी यूजर नेम मेरा लिखा आ रहा होगा और किसी को कुछ करवाना है मेरे को भी फॉलो कर लेना। हमारे बंडी थे, इनके भी बढ़ा देना। चलो बाय बाय दोस्तों, एक बार दोबारा बाय। अब हम दूसरी वीडियो शूट करने जाना है आपके लिए। अगली वीडियो कल तक आएगी। बाय बाय।